व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल है दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जिस तरीके से हीट वेव चालू है सब जगह, आप अपने बर्ड के पानी में इस तरीके से पुदीने को बारीक काट के दो पानी में, ठीक है। पुदीना में मेंथॉल होता है, इससे बॉडी में कूलिंग इफेक्ट होता है। इस तरीके से आप काट के पानी में दो, पत्तों के साथ में ये पानी अपने बर्ड को दो, इससे बॉडी में कूलिंग इफेक्ट होता है, ठीक है। 4 से 5 घंटे तक रखो ये। तो कितना पत्ते डालना है इसमें, अगर आपके पास बड़ा सेटअप है या बहुत सारे केजेस है तो आप ऐसा टोप लो जैसा मैंने लिया हूं, एक बर्तन लो, उसमें पानी भर के इतना पुदीना डालो कि थोड़ा ऊपर का लेयर कवर हो जाए, ठीक है। और पत्ते काट के पत्ते के साथ में ये पानी आप अपने बर्ड को दो, ऐसे बर्ड को दो। अगर आपके पास 1-2 केजी है तो भी ऐसा, यूजुअली ऐसे ही वाटर बॉल फूड बॉल रहता है केज के साथ में, तो इसमें आप इतना पुदीना डाल के बर्ड को दो। दिस वुड हेल्प इन रेगुलेटिंग द बर्ड्स बॉडी टेम्परेचर, कूल डाउन द बर्ड एंड ऑल्सो रिलीव स्ट्रेस, ठीक है। जो भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल जिसमें फ्रेग्रेंस होता है, इससे बर्ड का स्ट्रेस लेवल कम होता है। एंड एक्सट्रीम हीट इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ स्ट्रेस, ठीक है, इससे बर्ड का स्ट्रेस भी कम होएगा। तो ऐसा पानी दो बर्ड को, इंशाल्लाह बर्ड को हाइड्रेशन मिलेगा, राहत मिलेगा और बर्ड आपका हेल्दी रहेगा, ठीक है। डाइजेशन में भी हेल्प करेगा। इसी तरीके के मैं वीडियोस बनाता हूं, सो प्लीज डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग टू माय चैनल। आई विल सी यू वेरी सून इन माय नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।